अरे फेफड़े भी काम ना कर रहे, कितने दिन से है खांसी? बहुत दिन से है। अरे तुम चिंता मत करो, तुम बिल्कुल सही डॉक्टर पे आई हो। खांसी तो तुम्हें ऐसा मान लो जिंदगी भर के लिए खत्म। खांसी हो थोड़ी सके मेरी दवाई से, और 2 टैबलेट में रोक दूंगा। ये लो, ताजी पानी से शाम को खा लियो। पर डॉक्टर साहब, खांसी तो तुम्हें भी हो रही है। तुझे देख के हो रहा है 12 फैल गया। यहाँ जा, जा।